मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप से 25 बच्चों की मौत के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। परासिया के डॉक्टर प्रवीण सोनी ने कोर्ट में माना है कि उन्हें इस सिरप को लिखने के लिए कंपनी से 10% कमीशन मिलता था। इतना ही नहीं, दवाइयां उनकी पत्नी और भतीजे की दुकान पर बेची जाती थी। परासिया कोर्ट में उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान उनके वकील ने तर्क दिया कि मिलावट की जिम्मेदारी निर्माता की और दवाई की जांच की जिम्मेदारी ड्रग कंट्रोलर विभाग की थी, लेकिन डॉक्टर प्रवीण को तकनीकी आधार पर फंसाया गया। वहीं सरकारी वकील ने कहा कि डॉक्टर जानते थे कि 4 साल से छोटे बच्चों को ये सिरप नहीं दिया जा सकता, फिर भी उन्होंने लिखा। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद कोर्ट ने कहा, अपराध गंभीर प्रकृति का है, जांच अभी अधूरी है और अभियुक्त साक्ष्यों को प्रभावित कर सकता है, जिसके चलते कोर्ट ने डॉक्टर प्रवीण सोनी की जमानत अर्जी नामंजूर कर दी। एसआईटी ने तमिलनाडु से श्रीसन फार्मास्यूटिकल की केमिकल महिला एनालिस्ट को गिरफ्तार किया है। छिंदवाड़ा में भी एक फार्मासिस्ट और एक केमिस्ट को पुलिस ने रिमांड पर लिया है। दैनिक भास्कर के लिए भोपाल से विजय सिंह बघेल की रिपोर्ट।